किड्स आज देखते हैं डॉल का घर। आज विजिट करवाऊंगा डॉल के घर का, बेबी डॉल के घर का विजिट करवाऊंगा। उसके पास क्या क्या चीज़ें हैं, उसके पास जो जो टॉयज़ हैं वो सारे मैं आपको दिखाऊंगा। चले भाई, सबसे पहले देखते हैं बेबी डॉल का हाउस। ये देखो बच्चों, बहुत अच्छा हाउस डॉल का, वाह। और ये डॉल का किचन सेट है। ये देखो किचन, बेबी डॉल का किचन है। बेबी डॉल यहाँ पे खाना बनाती है और ये बेबी डॉल ने अपना खाना भी तैयार किया हुआ है, पिज़्ज़ा। वाह, कितना यमी यमी पिज़्ज़ा उसने बनाया हुआ है बच्चों। देखा बच्चों, किचन हाउस बेबी डॉल का। बेबी डॉल तैयार होके बैठी हुई है, वाह। बच्चों बेबी डॉल ने तो बहुत अच्छे अच्छे टॉयज रखे हुए हैं। ये देखो डॉक्टर टॉयज, कितने ज़्यादा उसने इंजेक्शन भी रखे हैं, वाह। ग्लासेस भी, वाह बच्चों। टेम्परेचर सेट भी, वाह बच्चों। मेडिकल रिकॉर्ड भी, वाह। ये देखो बच्चों, कितना अच्छे अच्छे टॉयज रखे हुए हैं, वाह। ये देखो बच्चों, इतने इतने, ये देखो इंजेक्शन भी, वाह। टेम्परेचर सेट भी, सीजर्स, वाह बच्चों। वाह बच्चों, टेम्परेचर सेट, वाह। देखो बच्चों, कितने कितने डॉक्टर सेट टॉयज रखे हुए हैं बेबी डॉल ने, इतने अच्छे, वाह, बहुत अच्छे। अब देखते हैं बेबी डॉल के पास और क्या क्या है, वाह। बेबी डॉल के पास तो इतने अच्छे अच्छे एनिमल्स हैं, वो बच्चों, इतने अच्छे अच्छे एनिमल्स, वाह। लायन भी है, एलिफेंट, बुफलो भी है बच्चों, वाह। तो बेबी डॉल के पास तो स्लाइम भी है, बहुत अच्छी अच्छी स्लाइम। ये देखो बच्चों, पर्पल कलर की स्लाइम, ये बच्चों ऑरेंज कलर की, वाइट कलर की स्लाइम, वाह। इतनी अच्छी अच्छी स्लाइम भी रखी हुई है। बॉल के पास तो बॉल भी है, वाह। पिंक कलर की स्लाइम, वाह बच्चों। बेबी डॉल के पास तो डक भी है, लाइन, कितनी अच्छी अच्छी गाड़ियाँ भी हैं, कार्स, वाह बच्चों। बेबी डॉल की, ये देखो छोटी बेबी डॉल्स भी हैं गाड़ियों पे, वाह। देखो बच्चों, कितनी अच्छी अच्छी बेबी डॉल्स की गाड़ियाँ, बाइक भी, ओ इधर तो बाइक्स भी खड़ी हैं भाई, इतनी अच्छी अच्छी बाइक्स रखी हुई हैं, वो वाह। बेबी डॉल के पास पुलिस कार भी है, क्रेन भी बच्चों, वाह। आर्मी की जीप भी है, वाह बच्चों। ये कितनी प्यारी प्यारी, ये देखो बच्चों, कितनी प्यारी प्यारी कार भी हैं उसके पास, वाह। ये देखो बच्चों, बेबी डॉल का पार्क, कितना प्यारा प्यारा पार्क है, वाह बच्चों। स्लाइड्स भी लेती हुई बेबी डॉल, बेबी डॉल की चेयर्स भी हैं, स्विंग भी है, वाह बच्चों। बच्चों वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अल्लाह हाफिज़ बच्चों।